Okay, so before starting your web technology lab, just start with the basic concept of client server architecture. What is client? What is server? What are network? What are the different components of the network? What are the basic needs while generating a client server application, etc.? So let's start. First of all, नेटवर्क, व्हेनेवर वी टॉक अबाउट द क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर, हमारे पास होना चाहिए एक नेटवर्क, ठीक है? दैट मींस एक सर्वर होना चाहिए और एक क्लाइंट होना चाहिए, और वो दोनों जो मशीन है आपका आपस में कनेक्ट होना चाहिए. तो जो बेसिक डेफिनेशन है कंप्यूटर नेटवर्क का, अ सेट ऑफ कंप्यूटर्स और डिवाइसेस. जरूरी नहीं है कि कंप्यूटर हो, आपका मोबाइल भी हो सकता है, प्रिंटर भी हो सकता है, या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लाइक एटीएम हो सकता है, ठीक है? सो अ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस एंड कंप्यूटर्स कनेक्टेड टू ईच अदर टू शेयर रिसोर्सेज एंड डेटा इज कॉल्ड नेटवर्क. ये बेसिक बोलनी चाहिए रिक्वायरमेंट होती है हमारे नेटवर्क फॉर्म करने का, कि हमको डेटा शेयर करना है या रिसोर्स शेयर करना है, तभी हमको नेटवर्क की जरूरत पड़ेगी, अदरवाइज नहीं पड़ेगी. लाइक अभी मैं आपको इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ ओवर द नेटवर्क, ठीक? अगर नेटवर्क एग्जिस्ट नहीं करता तो ऑब्वियस चीज है, मैं जो बोल रहा हूँ आपको सुनाई नहीं देता, या हम आपस में कनेक्ट ही नहीं होते. सो ऑल दिस कंप्यूटर्स एंड ऑल दिस डिवाइसेस आर कनेक्टेड विथ ईच अदर फॉर डेटा शेयरिंग और रिसोर्स शेयरिंग. तो फिलहाल तो हम रिसोर्स नहीं शेयर कर रहे, डेटा ही शेयर करें. जो स्लाइड है, इट इज अ फॉर्म ऑफ डेटा दैट यू आर सीइंग एट योर ओन एंड अदर एंड, ठीक? नाउ Each computer on the network is either client or a server. Like, ये मेरा जो मशीन है, this machine is known as server, and the machine at your end, whether it is a mobile, whether it is a laptop, or whether it is a desktop, all those devices are considered to be a client machine because you are receiving the information what I am transmitting from the my machine. It is a type of server, not exactly, but it is a type of server. I am sharing the content and you are receiving the content. So the system which will receive information will be known as client machine or client application, and the machine which will deliver the content will known as server. Clear was server or client ka concept? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So in client server model, server is nothing, it's simply a application that will wait for any request from the client end and fulfill the client's request. Jo bhi client ne request kiya, like aapne Google search kiya, ya bolna chahiye aapne kisi bhi particular content ko search kiya, like yehi aapka what is computer aapne search kiya, to computer se related jo content server mein stored rahega wo information aapko deliver karega. So in client server model, client will always request the resources or information, and server will be responsible for satisfying those requests. Okay. So as the definition, there are three components of a network. There will be a client machine, there will be a server machine, and there will be a communication network for connecting these two devices. So let's see one by one. What are clients? Client is basically an application that runs on the computer or any other device. Mobile bhi bol sakte hain, ya fir aapka handheld device ya kuch dusra device bhi ho sakta hai. So it basically an application that runs on the system to provide the information or to gather the resource information. Okay. And it basically relies on server for data, for files, device if there are any device sharing, and sometimes also rely on server for the processing power. One by one, जैसे हम इसको आगे जाते जाएंगे और बताऊंगा कि क्या होता है आपका, कैसे हम सर्वर से प्रोसेसिंग पावर ले सकते हैं, कैसे डिवाइस शेयरिंग कर सकते हैं, कैसे फाइल शेयरिंग. फाइल शेयरिंग तो हो ही रही है, जैसे अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, उसके बाद इस फाइल को मैं कहीं पे गूगल ड्राइव में डाल दूंगा, ठीक है? दोस फाइल विल बी एक्सेस बाय ऑल 50 स्टूडेंट्स ऑफ योर सेक्शन. सो दिस इज अ टाइप ऑफ फाइल शेयरिंग, ठीक है? डेटा एंड इंफॉर्मेशन शेयरिंग इज ऑल्सो मीन्स ऑल द कंटेंट दैट इज डिलीवर्ड वाया सेंट्रलाइज्ड लोकेशन इज नोन एज
data information file, and it can be delivered via server to the various clients. A basic example जो कि आप सबको use करते हो, email client. Email client क्या हो सकता है, जैसे आपका Gmail हो गया, Yahoo हो गया, ठीक है. And application that is designed to send and receive email. Simple application है, nothing. बस वो आपको एक फॉर्मेट देता है जहां पे आप मेल रीड कर सकते हो, या आपको कंपोज करना है तो मेल वहां पे राइट कर सकते हो, एंड यू कैन फॉरवर्ड इट टू द पर्टिकुलर पर्सन. सो ईमेल क्लाइंट इज नथिंग, इट इज एन एप्लीकेशन दैट विल प्रोवाइड यू द फैसिलिटी टू रीड एंड राइट द ईमेल टू द डिजायर्ड पर्सन. ओके, सर्वर्स. क्लाइंट क्या कर रहा था, क्लाइंट वॉज डिपेंडिंग ऑन द सर्वर फॉर डेटा फाइल्स डिवाइस एंड प्रोसेसिंग पावर. सो वॉट इज सर्वर, अगेन इट इज अ सर्वर दैट मैनेजेस नेटवर्क रिसोर्सेज एंड प्रोवाइड्स ऑल इंफॉर्मेशन. वॉट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन, इट मे बी अ डेटा फॉर वेब सर्वर, इट मे बी डिस्क ड्राइव फॉर फाइल सर्वर, इट मे बी प्रिंटर, इट मे बी नेटवर्क ट्रैफिक. ओके, सो सर्वर इज सिंपली यूज टू मैनेज द information and resources, and server will be responsible for managing and providing the required resources by the client. Again, there are two examples, a database server and web server. Maximum jo client server model mein jo maximum application bante hain wo banta hai aapka database server. Means aap kuch request karte ho, jaise aapne bank mein login kiya, डेटा रिक्वेस्ट किया, तो वहां से आपको इन्फॉर्मेशन देगा कि आपके अकाउंट में इतना बैलेंस है, इतना आपका ट्रांजेक्शन हुआ, एटसेट्रा. सो इट इज इंटरेक्टिंग विद द डेटाबेस. ठीक, अदर टाइप वी हैव वेब सर्वर्स दैट प्रोवाइड्स यू द फिक्स कंटेंट, और वी कैन से स्टैटिक कंटेंट, जो भी उसमें ऑलरेडी स्टोर्ड है. आपने सर्च किया कंप्यूटर, तो उसमें कंप्यूटर के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है वहां पे वो देगा. इट विल नॉट सर्च एनी डेटाबेस, इट विल प्रोवाइड द फिक्स्ड कंटेंट दैट इज ऑलरेडी स्टोर्ड ऑन द सर्वर. तो ये जो वेब सर्वर है ना, यही आपका बेसिक HTML यूज करता है. ठीक है, जो HTML कोडिंग हम करने जा रहे हैं या वेब पेजेस जो हम डिजाइन करने जा रहे हैं, दोज वेब पेजेस आर स्टोर्ड इन वेब सर्वर इटसेल्फ. ठीक, हम जो पेज डिजाइन करेंगे वो वेब सर्वर में स्टोर होगा, एंड फ्रॉम दोज वेब सर्वर वी विल ट्राई टू एक्सेस इट इन टू वेब क्लाइंट, वेब ब्राउजर और वेब क्लाइंट. ठीक है, वेब क्लाइंट मीन्स आपके सिस्टम में जो ब्राउजर है, गूगल हो गया, ओपेरा हो गया, क्रोम हो गया, ठीक है, फायरफॉक्स हो गया, तो ये सारे क्या हो गए आपके, दीज आर द वेब ब्राउजर्स दैट विल बी दैट आर यूज टू रीड द वेब कंटेंट, और वी कैन से वेब पेजेस. थर्ड इंपॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर इज द कम्युनिकेशन नेटवर्क. Without the network or without the communication module, you will not able to consider or you will not able to imagine a client server model. Whenever you are talking about a number of system, that means you need certain types of connection between those system for file and resource sharing. A lot of connection device and lot of connection techniques are available nowadays. However, some common techniques are LAN, like in our college we have LAN that is used to connect the nearby system. We have broadband, Wi-Fi, and a mobile network, etc. So these are some of the connecting techniques through which we connect to a common networks to for resource sharing and information sharing. Okay. Let's start with client server computing. Client server computing, basically it's depends upon the, or it can be differentiated upon the process where process take place. There are two types of process. Starting mein bhi maine wording use kiya tha, client side scripting, server side scripting. If the process is executing or taking place at the server, then it is called server side scripting. On the other hand, if the execution take
plus at the client end itself, then it is called client side scripting. And we are going to write client side scripting only on this module. जैसे जैसे आप हायर क्लास में जाएंगे आप सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग भी देखेंगे, ठीक है. फिलहाल फर्स्ट सेमेस्टर में हम लोग सिंपली क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग देखेंगे, दैट विल बी एग्जीक्यूटेड ऑन द क्लाइंट इटसेल्फ. सर्वर्स, इट स्टोर्स एंड प्रोटेक्ट डेटा, इट प्रोसेस रिक्वेस्ट फ्रॉम द क्लाइंट, ये ऑलरेडी डिस्कस कर लिए. मेक रिक्वेस्ट, फॉर्मेट डेटा, ओके. क्लाइंट में जो है तो कनेक्ट अपने डेटा रिक्वेस्ट तो कर लिया, उसके बाद जो सर्वर ने जो आपको रेस्पॉन्स किया, दैट रेस्पॉन्स विल ऑलवेज बी इन द फॉर्म ऑफ टेक्स्ट, ओके. एंड इफ यू डिस्प्ले दोज रेस्पॉन्सेज एज इट इज टू द यूजर, इट विल नॉट बी इन रीडेबल फॉर्मेट. सो वी यूज HTML एंड CSS टू फॉर्मेट डेटा ऑन द डेस्कटॉप सो दैट इट इज टू बी रीडेबल बाय द एंड यूजर. सो क्लाइंट का जो बेसिक कोडिंग होती है वो आपका होता है फॉर्मेट डेटा ऑन द डेस्कटॉप. जो भी डेटा आपको मिल रहा है सर्वर से, दोज डेटा आर ऑलवेज इन द टेक्स्ट फॉर्म, ओके. एंड दोज टेक्स्ट डेटा आर नॉट वेल डिजाइंड और वी कैन से वेल स्ट्रक्चर्ड टू रीड इन अ सिंगल वे. सो वी हैव टू फॉर्मेट दोज डेटा सो दैट इट कैन बी रीडेबल बाय द यूजर्स. भी आप लोग को ये जरूरत नहीं है थिन क्लाइंट फैट क्लाइंट, हालांकि बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है. एप्लीकेशन कंपोनेंट्स, देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्लाइंट, थिन क्लाइंट एंड फैट क्लाइंट. व्हेनेवर वी आर टॉकिंग अबाउट ओनली अबाउट HTML, दैट मीन्स यू आर डीलिंग विद द प्रेजेंटेशन ओनली. जैसे जैसे हम डिजाइन करेंगे उस समय और बता दूंगा. जब आप सिर्फ डिजाइन कर रहे हो टेक्स्ट को कि कैसा दिखेगा, बोल्ड दिखेगा, ब्लू कलर का दिखेगा, रेड कलर का दिखेगा, दैट मीन्स यू आर ओनली कंसिडर्ड अबाउट द प्रेजेंटेशन ऑफ द कंटेंट, देन इट इज नोन एज थिन क्लाइंट. केवल प्रेजेंटेशन की अगर हम बात करें तो, ठीक. अगर इसमें मैं थोड़ा सा लॉजिक भी लगा दूं, देन इट इज कॉल्ड फैट क्लाइंट. दैट मीन्स प्रेजेंटेशन अलॉन्ग विथ सम कंसेप्ट, लाइक आपने कहीं पे ब्लैंक फॉर्म है वहां पे आप फोन नंबर डाल रहे हो, आपने 8 digit ही डाला या 9 digit डाला, so client itself will remind you that a phone number should be of 10 digit. That is what it is, application logic that we have created with the help of JavaScript. Client side ही होगा इसको, server से पूछने की जरूरत नहीं कि फोन नंबर सही है कि नहीं. client खुद चेक कर लेगा कि 10 number का फोन है, sorry 10 digit का फोन नंबर होना चाहिए, 8 digit या 9 digit ही डाला है. So it is called fat client. अगर client अपने आप में validation करने में सक्षम है, then it is fat client. And if the client is only representing their content, then it is called thin client. Okay. फिर से वही चीज आ गई, database application most commonly used client server architecture. Means जब भी आप client server architecture की बात करेंगे, that means we are dealing with the database application. Okay. Benefits of server. Scalability, reliability, cost, easier support, collaboration and power. What is scalability? Hello. Yeah. Mobile या desktop में से वो अपना सही चीज कर लेता है. Scalable. हार्डवेयर टर्म में स्केलेबिलिटी का कंसेप्ट थोड़ा सा अलग होता है. स्केलेबिलिटी मीन्स अगर सपोज अभी हमने बनाया एक सॉफ्टवेयर बनाया जिसमें मैं केवल बिलिंग सॉफ्टवेयर बनाया हूँ, ठीक है. थोड़ा दिन बाद मुझे लगता है कि नहीं बिलिंग सॉफ्टवेयर में अब मैं इसमें इन्वेंटरी भी जोड़ दूं, या बोलना चाहिए मैं इसमें स्टाफ मैनेजमेंट भी जोड़ दूं, वो होता है स्केलेबल. दैट मींस आपके पास जितना का पूरा प्रोग्राम है वो आपका सारा कुछ एक सर्वर में स्टोर्ड है, ठीक. अगर आपको प्रोग्राम में कुछ अपडेशन चाहिए तो आपको सिर्फ सर्वर कोडिंग चेंज करना है, क्लाइंट की कोडिंग चेंज नहीं करनी. दैट इज वॉट वी कॉल्ड स्केलेबिलिटी. दैट मीन्स
programs developed on the servers is always scalable. You can upgrade it as per your requirement. While in case of client program, or we can say individual program, we have to change each and every system personally. ठीक है, client server model में क्या होगा, आप server में change कर दीजिए, automatically हो जाएगा. दूसरा term आता है scalability in terms of hardware. ठीक है, जो servers आते हैं, server hardware आते हैं, वो आपका scalable component already inbuilt रहता है. जैसे आपने अभी उसमें suppose 4GB RAM लगाया है, तो उसमें 8GB, 12GB, 16GB जितना आप उसमें कर रहे हैं, it comes with the number of slots for extension. उसमें कम स्टोरेज बढ़ा सकते हैं, उसका प्रोसेसिंग सीपीयू बढ़ा सकते हैं. ठीक है, सो सर्वर ऑलवेज कम विद द स्केलेबिलिटी फैसिलिटी. आप हमेशा उसको स्केल अप कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन द योर रिक्वायरमेंट. ओके, रिलायबिलिटी, आपका जो सर्वर है उसके जो कॉन्फ़िगरेशन है, बोलना चाहिए जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, जो कॉन्फ़िगर हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन है, दोज आर मच हायर हाई रिलायबल एज कम्पेयर टू योर नॉर्मल डेस्कटॉप और लैपटॉप मशीन्स. ठीक, उसको बनाया इस तरह से जाता है कि वो आपका 24/7 काम करे. सर्वर मीन्स विल सर्व समथिंग, दैट मीन्स इट शुड बी अवेलेबल 24/7. ओके, तो जो उनके ऑपरेटिंग सिस्टम डिजाइन होते हैं, जो हार्डवेयर डिजाइन होते हैं, दोज आर मच मोर रिलायबल एज कम्पेयर टू नॉर्मल मशीन्स. ओके, देन वी हैव कॉस्ट. कॉस्ट कटिंग होती है, ऑब्वियस चीज है. आपका सर्वर कॉस्ट भले हाई रहे, लेकिन सारा इन्फॉर्मेशन जब आप एक जगह सर्वर में स्टोर कर रहे हो, तो लॉन्ग टर्म में आपका जो ऑर्गेनाइजेशन की ओवरऑल कॉस्ट है वो आपकी रिड्यूस होती है. ईजियर सपोर्ट, कोई भी फॉल्ट अगर आपके पास आ रहा है तो आपको केवल सर्वर सॉफ्टवेयर को ही मॉडिफाई करना है. क्लाइंट कंपोनेंट या क्लाइंट सिस्टम में जाकर के आपको कोई भी बगिंग या डिबगिंग नहीं करना होगा. सर्वर में डिबग करने से ही सारे मशीन में ऑटोमेटिक वो अपडेट हो जाएगा. कोलैबोरेशन, सर्वर प्रोवाइड्स यू अ कॉमन प्लेस टू शेयर योर फाइल्स, सो दैट यू मल्टीपल पर्सन कैन वर्क ऑन अ कॉमन प्रोजेक्ट और कॉमन फाइल. दैट इज व्हाट वी कॉल कोलैबोरेशन. एंड पावर इन टर्म्स ऑफ योर प्रोसेसिंग पावर एंड स्टोरेज पावर. इफ यू आर यूजिंग क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर इन योर ऑर्गेनाइजेशन, देन you will receive high power CPU and high speed processing power as well as storage on the server. Okay, and those high power processor and RAM will be accessible to all the machine equally. Okay, with the cost cutting. आपने एक ही जगह store किया, लेकिन multiple clients उसी सेम हाई पावर मशीन्स को यूज कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं. तो दीज आर द सम ऑफ द कॉमन बेनिफिट्स ऑफ सर्वर. अदर्स बेनिफिट्स आर आल्सो देयर, बट दीज आर द कॉमन बेनिफिट्स. फाइनल टॉपिक, टाइप्स ऑफ सर्वर. ठीक है, अभी जैसे मैंने स्टार्टिंग पहले स्लाइड में बोला था, एनी कंप्यूटर कैन बी अ सर्वर. एक तो सर्वर होता क्या है फिर, बेसिकली इट्स सिंपली अ फंक्शन परफॉर्म बाय द दैट कंप्यूटर. अगर वो कोई चीज प्रोवाइड कर रहा है, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था कि मेरा मशीन फिलहाल आपको शेयरिंग कर रहा है एक स्लाइड, दैट मींस माय मशीन इज राइट नाउ वर्किंग एज अ सर्वर एंड ऑल यू आर वर्किंग एज अ क्लाइंट. ठीक, अगर कोई दूसरा शेयर करने लग जाए कंटेंट, तो वो आपका सर्वर ट्रीट हो जाएगा और बाकी चीजें जो है क्लाइंट हो जाएगी. दैट मीन्स जो कंटेंट प्रोवाइडर है दैट इज नोन एज सर्वर, और जो कंटेंट रिसीवर है वो आपका क्लाइंट कहलाएगा. ठीक, जो भी कंप्यूटर है वो डेडिकेटेड टास्क करने के लिए परफॉर्म किए जाते हैं. ठीक है, तो जो डेडिकेटेड टास्क है, बेस्ड ऑन दोज डेडिकेटेड टास्क सर्वर्स आर क्लासिफाइड इनटू अ नंबर ऑफ टाइप्स. सम ऑफ देम आर एक्सप्लेन्ड हियर. पूरे तो नहीं एक्सप्लेन हो रहा है यहाँ पे, फिर भी जो कॉमन सर्वर्स हैं वो यहाँ पे आपको यहाँ पे वन बाई वन में बता रहा हूँ. पहला होता है आपका वेब सर्वर. अगेन फिर से आ गया वेब सर्वर, इसी का ही हमको पढ़ना है या इसी के लिए ही हमको वेब पेजेस डिजाइन करना है. ठीक, इसमें वेब सर्वर में सबसे बड़ा चीज है आपका स्टैटिक कंटेंट. पहले लाइन में लिखा है, आप लोग को दिख रहा होगा, इट सर्व्स स्टैटिक कंटेंट टू वेब ब्राउजर. ओके,
लाइक जो भी आपने पेजेस बनाए, लाइक शंकराचार्य का जो पेज हो गया, या फिर आपका किसी पर्टिकुलर ब्लॉग आपने बनाया हुआ, सो दोज स्टैटिक वेब पेजेस आर डिलीवर्ड बाय द वेब सर्वर. देन वी हैव एफटीपी सर्वर्स, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल बोलते हैं हम इसको, एफटीपी को. गूगल ड्राइव इज बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ एफटीपी सर्वर, वेयर वी पुट अवर फाइल्स फॉर शेयरिंग. यहाँ पे आप कुछ कंटेंट डिस्प्ले नहीं कर रहे, वी आर यूजिंग द सर्वर फॉर शेयरिंग ऑफ फाइल ओनली. ठीक है, फाइल ट्रांसफर के लिए जब आप कोई सर्वर बना रहे हैं तो वो आपका कहलाएगा एफटीपी सर्वर. थर्ड है आपका मेल सर्वर, इसका भी मैंने एग्जांपल अभी थोड़ी देर पहले दिया, लाइक जीमेल हो गया, याहू हो गया. तो एनी सर्वर दैट इज हैंडलिंग योर मेल, जीमेल का सर्वर, याहू का सर्वर, तो वो जो भी मेल आपका स्टोर करेगा, आपके लिए जो मेल आएगा वो आपको फॉरवर्ड करेगा. सो ऑल द टास्क आर परफॉर्म बाय यूजिंग दिस मेल सर्वर्स. रियल टाइम कम्युनिकेशन सर्वर, या इसको हम बोल सकते हैं चैट सर्वर भी बोल सकते हैं, या IRC सर्वर. रियल टाइम कम्युनिकेशन, आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, इंस्टेंट चैटिंग होना चाहिए, लाइक योर व्हाट्सएप सर्वर. ओके, और फेसबुक में अगर आप यूज करते हो तो मैसेंजर रहता है. सो दोस मैसेंजर्स आर हैंडल्ड बाय द रियल टाइम कम्युनिकेशन सर्वर, वेयर इंस्टेंट मैसेजिंग टेक प्लेस. स्टोर एंड फॉरवर्ड नहीं होता यहाँ पे, सिंपली वट एवर यू राइट टू द चैट बॉक्स इट विल बी डिलीवर्ड टू अदर एंड यूजर इमिडिएटली. देन वी हैव कोलेबरेशन सर्वर, इसके बारे में भी अभी हम डिस्कस किए. कोलेबरेशन सर्वर इट बेसिकली यूज बाय द बिग ऑर्गेनाइजेशंस टू कोलेबरेट अ लार्ज वर्क टुगेदर इन अ वर्चुअल एटमोसफियर. नाउडेज दिस कोलेबरेशन सर्वर्स आर यूज वाइडली टू शेयर द कॉमन प्रोजेक्ट और टू शेयर द कॉमन फाइल बाय द मल्टीपल यूजर्स. एंड जो भी उसमें चेंजेस होंगे दोज विल बी अवेलेबल टू द ऑल द यूजर्स, दोज चेंजेस विल बी मेड अवेलेबल टू ऑल द यूजर्स. ये नेक्स्ट है आपका सिक्स्थ वन, दैट इज प्रॉक्सी सर्वर. इट सिट्स बिटवीन द क्लाइंट प्रोग्राम एंड एन सर्वर. एक्चुअली इट इज थर्ड सर्वर, और वी कैन से थर्ड कंपोनेंट दैट सिट लाइज इन बिटवीन द क्लाइंट एंड सर्वर, एंड इट एक्ट एज अ क्लाइंट फॉर द एक्चुअल सर्वर एंड एज अ सर्वर फॉर द एक्चुअल क्लाइंट. वी विल डिस्कस दिस प्रॉक्सी सर्वर लेटर. हाउएवर आई थिंक मोस्ट ऑफ यू हैव ऑलरेडी यूज्ड प्रॉक्सी सर्वर टू बाईपास समथिंग. इट इज अ थर्ड मशीन दैट बाईपासेस द योर रिक्वेस्ट टू द एक्चुअल सर्वर. ओके, so this is all called proxy servers. Basically it is used for the security and sometimes it is used for the breaking up the security. Okay, so we will discuss this proxy server later. Then we have application server. अभी तक के जितने सर्वर थे वो डेटा प्रोवाइड कर रहे थे. अब ये जो एप्लीकेशन सर्वर है ये आपको एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म ही प्रोवाइड करता है, लाइक यू आर राइटिंग सर्टेन एप्लीकेशन, और जैसे हम जावास्क्रिप्ट जावास्क्रिप्ट का काम कर रहे हैं. ठीक है, इट प्रोवाइड्स यू द एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म, लाइक वर्ड हो गया, या फिर आपका जैसे सिंपल एग्जाम्पल अगर हम बोले सी. ठीक है, फॉर रनिंग और कंपाइलिंग सी प्रोग्राम यू नीड टर्बो सी कंपाइलर ऑन योर ओन मशीन, बट फॉर बिगर प्रोग्राम यू मे यूज एप्लीकेशन सर्वर दैट विल प्रोवाइड यू द टर्बो सी एनवायरनमेंट. और वी कैन सिंपल एग्जांपल है टर्बो सी के लिए, अलग ही एप्लीकेशन सर्वर हम नहीं यूज करते हैं, बट इट्स सिंपल एग्जांपल दैट वी कैन यूज टर्बो सी इंस्टॉल्ड ऑन अ सर्वर एंड नीड नॉट रिक्वायर टू बी इंस्टॉल्ड ऑन योर ओन मशीन, बट स्टिल यू कैन एक्सेस those turbo c platform on the application server. So any server that provides you the platform to run your application is known as application server. Okay, client server, again it's a type of proxy server that need more detail to be explained. And then we have a list server.
जैसे आपका मैसेज आता है, कॉमन मैसेज आता है, न्यूज लेटर आता है, एडवर्टीजमेंट आता है, तो लिस्ट सर्वर्स आर नथिंग, इट सिंपली कीप्स द डिटेल ऑफ योर फोन नंबर एंड मेल आई डी एंड इट डिलीवर्स द वेरियस अनाउंसमेंट, न्यूज लेटर एंड एडवर्टीजमेंट फॉर दोज कंटेंट, लाइक वी कैन यूज इट एज ब्रॉडकास्ट सर्वर ऑल्सो. ठीक है, हम उसको ब्रॉडकास्ट सर्वर भी बोल सकते हैं, जहां से हमका सारा कंटेंट जो है इंडिविजुअल पर्सन को भेजा जाता है. गेमिंग सर्वर बहुत कॉमन है आप लोग के बीच में. टेलनेट सर्वर, कुछ एक डिवाइसेस रहते होते हैं जिनको हमको रिमोटली लॉग इन करना होता है, लाइक रूटर हो गए, स्विच हो गए, या रिमोट लोकेशन पे कहीं पे मशीन रखा हुआ है उसको अगर मुझे एक्सेस करना, लाइक योर डेस्कटॉप, उसके लिए हम लोग टेलनेट सर्वर यूज करते हैं. देन फाइनली कंप्यूटिंग सर्वर, ये भी मैंने अभी थोड़ा देर पहले डिस्कस किया. सर्वर्स आर स्पेशली डिजाइंड दैट हैव हाई सीपीयू, हाई रैम, एंड दिस हाई कैपेसिटी सीपीयू एंड रैम कैन बी शेयर्ड ओवर द नेटवर्क टू द इंडिविजुअल क्लाइंट, एंड दैट इज व्हाट वी कॉल्ड कंप्यूटिंग सर्वर. दीज आर द सम ऑफ द कॉमन यूज्ड सर्वर, कॉमनली यूज सर्वर. हाउएवर, डिपेंडिंग ऑन द सर्विसेज यू आर प्रोवाइडिंग, देयर कैन बी अ नंबर ऑफ अदर सर्वर्स, बट दिस 12 आर द मोस्ट कॉमनली यूज सर्वर्स. These are the advantages of server. Data sharing, common सी बात है. Integration, ये भी अभी अभी just हमने बताया. Shared resources, interoperation of data, data processing, easy maintenance, centralized system, cost efficient and 24/7 availability. So these are the some advantages of the server. Similarly, in disadvantage, obviously, if some contents are easily available over the network, it may be prone to virus, trojans, and worms. It may also prone to denial of service attack. आपको सर्वर से कंटेंट रिसीव करने में दिक्कत जा सकता है. डेटा पैकेट में भी स्पूफ और मॉडिफाइड ड्यूरिंग ट्रांसमिशन एंड मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम इन सर क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर नाउडेज इज फिशिंग. ठीक है, योर लॉगिन क्रेडेंशियल कैन बी यूज्ड बाय सम अदर पर्सन और मिस मैन इन मिडिल अटैक. सो फाइनली कम टू आवर ओन टॉपिक, दैट इज वेब सर्वर. हियर यू कैन सी ऑन द देयर इज अ डॉटेड लाइन ऑन द left side of the dotted line, there is a web browser, that is the browser on your client machine. Okay, down on the right hand side, it depicts the server, a block diagram of server, where we have HTML pages that are stored in the web server, and if this HTML pages require certain application, for that it will request to the application server, and in terms it will request to the database. So right now we are not going to develop any application server application or any database application. We are simply designing this HTML pages. That means we are going to deal with this web server. So this is what physical architecture is of a web server.